हेलो दोस्तों, ये ब्लूटूथ TG113 का मॉडल है। ये ऑन तो हो रहा है लेकिन साउंड नहीं आ रहा है। हालांकि ये कस्टमर 2-3 दिन पहले ही हमारे दुकान से लेके गया है। चलो देखते हैं इसका क्या हुआ है। पहले उसको बंद कर लेते हैं। ये बहुत बार क्या होता है, ओवर चार्जिंग की वजह से ट्रैक जल जाता है। लेकिन ट्रैक जल जाता है तो ब्लूटूथ ओपन नहीं होता है, चार्ज ही नहीं होता है। लेकिन ये चार्ज है, बिल्कुल फुल ऑन हो रहा है लेकिन साउंड नहीं आ रहा है। तो वाटर डैमेज भी नहीं है इसमें। तो इसका जो ऑडियो ऐसी होता है ना, उसको हम चेंज करके देखते हैं। कई बार ऑडियो ऐसी ख़राब हो जाता है तो साउंड नहीं आता है, ऑन होता है लेकिन साउंड नहीं आता है। ये ऑडियो ऐसी आपको मार्केट में आसानी से 5-6 रुपये में मिल जाते हैं। नहीं तो आपके पास कोई पुराना ब्लूटूथ पड़ा होगा तो उसी से भी निकाल के आप लगा सकते हैं। इसके नंबर के हिसाब से आप उसी से निकाल के लगा सकते हैं। दोस्तों, हमारा दुकान थोड़ा बस स्टैंड के नज़दीक है, इसलिए नॉइज़ थोड़ा ज़्यादा आ रहा होगा। पहले हम थोड़ा सा इसमें पेस्ट लगा देते हैं। पेस्ट लगाने के बाद हम SMD मशीन को 300 के अंदर रखेंगे। 300 के अंदर रख के उसको थोड़ा थोड़ा गर्म करके निकाल लेंगे। SMD को आपको 300 से ऊपर नहीं रखना है, 300 से नीचे ही रखना है। हम इसमें एक दूसरा लगा के देखते हैं। आप पहले IC को रख के फिर थोड़ा थोड़ा हिट मार कर दीजिएगा। जब वो पिघल के अपने आप सेट हो जाएगा तब आप SMD को हटा दीजिएगा। वो थोड़ा ब्रश करके सफाई कर देते हैं। अभी हमारा IC सेट हो गया है। हम इसको अभी लगा के चेक करके देखते हैं। कई बार TG113 में IC ही ख़राब होता है। ब्लूटूथ ऑन होता है लेकिन साउंड नहीं आता, तो आपको ऑडियो IC चेंज कर देना है। Hey, welcome to Super CRP Music World.